दोस्तों आज के वीडियो में हम जॉन कीट्स की एक बहुत ही फेमस पोएम ओड टू अ नाइटिंगेल के बारे में स्टडी करेंगे। यह 8 स्टांजा का एक लॉन्ग नैरेटिव पोएम है जिसे मैं लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करूंगा। आई कैन नॉट सी वाट फ्लावर्स आर एट माई फीट नॉर वाट सॉफ्ट इंसेंस हैंग्स अपॉन द बोस। मैं यह नहीं देख सकता मेरे पैरों के सामने कौन से फूल पड़े हैं क्योंकि मैं जंगल में हूं और यहाँ काफी ज्यादा अंधेरा है। ना ही मैं टहनियों पर लटकते इन फ्लावर्स की खुशबू को महसूस कर सकता हूं। बट इन एम्बाम्ड डार्कनेस गेस इज स्वीट वेयर विथ द सीजनेबल मंथ इंडोज। दोस्तों यहाँ सीजनेबल मंथ का मतलब है मई का महीना जब वसंत चलता है। इस टाइम में फ्लावर्स काफी ज्यादा खुशबू प्रदान करते हैं, लेकिन जहां पोएट है वहां फूलों की खुशबू तो आ रही है, साथ ही ऐसा भी लग रहा है यहां शांति भी है जो कि मम्मी लाइक एरिया में होता है। द ग्रास द थिकेट एंड द फ्रूट ट्री विल्ड। ये घास, ये झाड़ियां और जंगली फलों के ये पेड़, साथ ही सफेद फूल वाली कंटीली झाड़ियों से यह सब कुछ घिरा हुआ है। यहाँ विल्ड रोज भी है लेकिन मैं इन्हें देख नहीं पा रहा हूं। फास्ट फेडिंग वायलेट्स कवर्ड अप इन लीव्स एंड मिड मई's इल्डेस्ट चाइल्ड। आधे मई में जो उसका सबसे बड़ा चाइल्ड होता है जो कि कस्तूरी गुलाब है, ये तेजी से मुरझाने वाले बैगनी रंग के छोटे फूल हैं जो पत्तियों के नीचे छिपे रहते हैं। द कमिंग मस्क रोज फुल ऑफ डेवी वाइन द मर्मरस हॉन्ट ऑफ फ्लाइज ऑन समर ईव्स। गर्मी की शाम में इन आने वाले कस्तूरी गुलाबों पर जो कि ओस रूपी शराब से भरी हुई है, इस पर शाम के टाइम में ये मक्खियां, ये कीट उड़ते रहते हैं। डार्कलिंग आई लिसन एंड फॉर मेनी अ टाइम आई हैव बीन हाफ इन लव विथ ईजफुल डेथ। अंधेरे में भी मैं इन्हें सुन सकता हूं और मैंने इन्हें कई बार सुना है। दोस्तों यहाँ पोयम एक बार फिर से नाइटिंगेल सॉन्ग को प्रेज करता है। मैं इसके आधे प्यार में पड़ चुका हूं जो मुझे सुकून देती है, शायद मुझे मृत्यु तक भी ये सुकून देगी। कॉल्ड हिम सॉफ्ट नेम्स इन मेनी अम्यूज्ड राइम्स टू टेक इनटू द एयर माई क्वाइट ब्रीथ। मैं अपने शांत सांस में हवा में विलीन होने वाले इन सॉन्ग को काफ़ी अच्छे से महसूस कर सकता हूँ। पोएट ने इस सॉन्ग को बहुत सारे पोएम में डिस्क्राइब भी किया है। नाउ मोर देन एवर सीम्स इट रीच टू डाई टू सीज अपॉन द मिडनाइट विथ नो पेन। सब लोग मरने से डरते हैं, लेकिन जहां तक मैं सोचता हूं मरना तो एक समृद्ध अनुभव है। यह एक एक्सपीरियंस है जैसा दूसरे वर्क करने पर हमें एक्सपीरियंस मिलता है। तो मैं मरने से नहीं डरने वाला। यह खत्म होती आधी रात के साथ मुझे अब कोई भी पेन महसूस नहीं हो रहा है। While thou art pouring forth thy soul abroad in such an ecstasy। इस परम आनंद में जो मुझे मदहोश कर रही है नाइटिंगेल का ये सॉन्ग, ऐसा लगता है नाइटिंगेल ने अपने सोल को ही सॉन्ग के रूप में मुझे प्रदान किया है, जो मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी महसूस करवा रही है। Still wouldst thou sing and I have ears in vain to thy high requiem become a sword। जब मेरी डेथ हो जाएगी तो ये नाइटिंगेल के सॉन्ग तब भी होगा। भले ही मेरे कान व्यर्थ के हो जाएंगे क्योंकि मरने के बाद हमारे बॉडी पार्ट्स वर्क नहीं करते, तो उस टाइम में पोएट की डेथ के बाद उसके कान भी कोई वर्क नहीं करेंगे। पोएट इस सॉन्ग को बिल्कुल भी फील नहीं कर पाएगा। यह ऐसा होगा जैसा कि कोई फनरल सॉन्ग होता है, दुख को व्यक्त करने वाला कोई गाना होता है जो किसी के मृत्यु पर गाया जाता है। Thou wast not born for death immortal bud, no hungry generations treat thee down। हे नाइटिंगेल, तुम इमोर्टल बर्ड हो, तुम कभी नहीं मर सकती। तुम्हारा जन्म मरने के लिए तो हुआ ही नहीं है। तुम हम मनुष्यों के जैसे सत्ता, पैसा या फिर मटेरियल्स के लाइफ में बिल्कुल भी नहीं पड़ती हो। ये सब मिलकर भी तुम्हें डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। The voice I hear this passing night was heard in ancient days by emperor and clown। ये सॉन्ग
नाइटिंगेल का जो मैं आज सुन रहा हूँ, ये काफ़ी टाइम से ही गाया जा रहा है। पुराने समय में ये सुनने का काम राजा और आम आदमी किया करते थे। आज मेरे जैसा पोएट सुन रहा है। Perhaps the self same song that found a path through the sad heart of Ruth when seek for home। ये बिल्कुल वही गाना है या वही रास्ता को पकड़ाने वाला गाना है जिसे रूथ ने भी सुना था। दोस्तों, यहाँ रूथ बाइबल कैरेक्टर है जो अपने हस्बैंड की डेथ के बाद अपनी मदर इन लॉ के साथ इजराइल जाती है, लेकिन अपनी घर की याद में लगातार तड़पते रहती है। उसे अपने घर और पति की याद काफ़ी ज़्यादा आती है। She stood in tears amid the alien corn, the same that of times hath। वह हमेशा आंसू बहाती रहती थी क्योंकि वह एक अजनबी देश में थी, पराये देश में थी। उसका पति भले ही मर गया था, लेकिन उसने उसे याद करना नहीं छोड़ा था। उसे अपने घर की भी याद आती थी। वह हमेशा अकेली रहती थी। चार्म्ड मैजिक केसमेंट्स ओपनिंग ऑन द फोम ऑफ पेरिलस सीज इन फेरी लैंड्स फॉरलोन। ये मंत्र मुग्ध कर देने वाली जादुई खिड़कियां जो हमेशा खुली रहती थी समुद्र की झाग की तरफ। यहाँ कहने का मतलब है, यहाँ रूथ जिस होम में रहती थी वहाँ के विंडो से वह भी नाइटिंगेल के सॉन्ग को सुनती थी, लगातार सुनती थी। वहाँ खतरनाक जोखिम भरे समुद्र भी थे। ऐसा लग रहा था ये कोई सुनसान देश है, लेकिन वहाँ सुकून दिलाने के लिए एक ही चीज़ थी और वह था नाइटिंगेल का सॉन्ग। फॉरलोन द वेरी वर्ड इज लाइक अ बेल टू टोल मी बैक फ्रॉम दी टू माई सोल सेल्फ। वह अकेला, त्यागा हुआ, उजड़ा हुआ सॉन्ग जो किसी चर्च के फंडल बेल की तरह लगता था, वो मुझे वापस खींच रहा था, मुझे मेरे अकेलेपन में। एडियू, द फैंसी कैन नॉट चीट सो वेल एज सी इज फेम्ड टू डू डिसीविंग एल्फ। अलविदा, मेरी कल्पना ने मुझे इतने अच्छे से भी धोखा नहीं दिया था। भले ही वह प्रसिद्ध हो कि मुझे धोखा दे सके, लेकिन यह कोई जादुई परी या धोखेबाज बोना नहीं था जो मुझे धोखा दे सके। एडियो एडियो, द प्लेंटिव एंथम फेड्स पास्ट द नियर मीडोज ओवर द स्टिल स्ट्रीम। अलविदा अलविदा, इस दर्द भरे उदास गाने को मेरा अंतिम अलविदा, क्योंकि मुझे चारों ओर धुंधला दिखाई पड़ रहा है, सब कुछ धीमा पड़ गया है। ऐसा लग रहा है कि मेरे सामने के जो घास के मैदान हैं ये सब कुछ शांत नदी के जैसे हैं। अप द हिल साइड एंड नाउ टिस बरीड डीप इन द नेक्स्ट वैली ग्लेड्स। यह गहराइयों में दफन आसपास के पहाड़ी इलाके, साथ ही उनके बगल के ये घाटी, ये खुले मैदान। वाज इट अ विजन और अ वेकिंग ड्रीम? क्या ये कोई जादुई नज़ारा था या फिर एक चलता फिरता सपना जो मैं अपनी जागती आंखों से देख रहा था? फ्लेड इज दैट म्यूजिक, डू आई वेक और स्लीप? यह सॉन्ग तो ख़त्म हो गया है, लेकिन क्या मैं जगा हुआ हूँ या अभी भी सोया हुआ हूँ? मुझे नहीं पता।